एक गांव के पास हरे भरे खेतों में एक बुद्धिमान तोता रहता था। वह सिर्फ बोलना ही नहीं बल्कि नई नई बातें सीखने में भी बहुत तेज था। रोज वह किसान को ट्रैक्टर चलाते और खेती करते हुए ध्यान से देखता रहता। एक दिन किसान बीमार पड़ गया। खेत की जुताई रुक गई। अगर खेती नहीं होगी तो सबको खाने में परेशानी होगी। तोते ने हिम्मत दिखाई और ट्रैक्टर पर बैठ गया। उसने किसान को देखकर जो सीखा था वही सब याद किया। धीरे धीरे उसने ट्रैक्टर चालू किया और खेत में जुताई करने लगा।